जानना चाहते हैं कि 5 इंच पुली और 8 इंच पुली को लैथ मशीन पर बिल्कुल सही और प्रोफेशनल तरीके से बोर कैसे किया जाता है, तो ये वीडियो आखिर तक देखिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि कैसे 5 इंच और 8 इंच पुली को लैथ मशीन पर सुराख और बोर करके काबले को फिट किया जाता है। ये तरीका बिल्कुल प्रोफेशनल और सही होगा। सबसे पहले 5 इंच पुली को लैथ मशीन पर अच्छी तरह फिक्स करते हैं। पहले सुराख 5 सूत्र का मारते हैं, इसके बाद एक बड़ा सुराख मारेंगे 8 सूत्र का, ताकि पुली बोरिंग के लिए तैयार हो जाए और काम आसान हो। उसके बाद शाफर के हिसाब से पुली को 30 मिलीमीटर बोर करना है। ये देखें, मैं आपके सामने कर रहा हूँ। मैंने स्टेप बाय स्टेप बोर की। रफ्तार और फीड को कम करते हुए, ताकि सुराख बिल्कुल सेंटर में आए और एक्यूरेट हो। बोरिंग के बाद 2.5 सूत्र का सुराख मारते हैं और इसके ऊपर 3 सूत्र का मूस फेर देते हैं, ताकि काबला आसानी से फिट हो जाए, कोई गैप ना रहे। तो ये सब आपके सामने मैंने किया। अगर आपको ये प्रोफेशनल बोरिंग का तरीका पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं कि आप अगली वीडियो में क्या सीखना चाहते हैं।